अगर कभी आपको पेड़ के छेद से बाहर झांकती ऐसी आंख दिखाई दे तो समझ जाना कि अंदर एक चिड़िया बंद है जिसे उसी के पार्टनर ने कैद किया है। दरअसल हॉर्नबिल नामक प्रजाति का जोड़ा जब अंडे देने की जगह ढूंढ रहे होते हैं तो ऐसे में फीमेल किसी पेड़ के अंदर चली जाती है और फिर पार्टनर द्वारा लाई गई मिट्टी की हेल्प से उस छेद को बिल्कुल छोटा सा कर देती है ताकि होने वाले अंडे सुरक्षित रहे। और फिर फीमेल तब तक इस होल के अंदर रहती है जब तक कि उसके चूजे बड़े ना हो जाए और इतने टाइम तक मेल हॉर्नबिल फैमिली के लिए खाना ढूंढकर उस छेद से उनको खिलाता है। और जब बच्चे धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं तो फीमेल हॉर्नबिल दीवार तोड़कर पूरी फैमिली के साथ